بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك السلام عليكم ماي ديئر ستوڈنٹس وعلیکم السلام سامعہ وعلیکم السلام سید جلیل صاحب وعلیکم السلام کاشان احمد صاحب آپ کہتے ہیں 2017 ریگولر کوشچن بن بھی آپ نے ہوم ورک دیا تھا اور اس کے ریکوائرڈ میں کاسٹ آف گڈ مینوفیکچر مانگا ہوا ہے کاسٹ آف گڈ مینوفیکچر کے لیے تھوڑا پرائم کاسٹ پتہ ہونا چاہیے پھر سوال میں ڈائریکٹ لیبر نہیں ہے پر سوال میں ڈائریکٹ لیبر نہیں ہے اوکے سامعہ کہتے ہیں 2017 ریگولر کوشچن بن میں ڈائریکٹ لیبر نہیں دی ہوئی کہتے ہیں وعلیکم السلام کومل کہتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام اوکے پڑھ لیا میں نے آپ سب لوگوں کے میسج کلاس کا باقاعدہ آغاز کرتا ہوں 2017 ریگولر کیونکہ سوال کل دیکھنے کا ٹائم نہیں ملا تھا آپ کی نالج میں یہ بات بہت اچھے سے ہے اور میں نے کیا کیا ہوم ورک دیا تھا پہلے تو یہ بتا دیں 17 ریگولر اگر میں غلط نہ ہوں تو آپ میں سے کسی میرا خیال وردہ نے بتایا تھا شاید 17 ریگولر بھی ہوم ورک ہے 17 بولا تھا کہ 17 بھی سر ایسا ہی ہے اچھا ایک سوال دیا تھا بس 6 ریگولر 17 ریگولر اور 6 ریگولر اوکے کوشچن 17 ریگولر اور 6 ریگولر دیکھ لیتے ہیں ون بائی ون دیکھ لیتے ہیں کیا خیال ہے اچھا اتفاق سے جو کل میں نے کام کیا تھا وہ سیو نہیں ہو سکا تو وہ مس پلیس ہو گیا ہے کوشچن ہاں وہ کوشچن مس پلیس ہو گیا میرے پاس سے جو کام کل پڑھایا تھا آپ کو تو ایک منٹ رکیے گا ذرا تو میرے پیارے بچوں پہلے ایسا کرتے ہیں 17 ریگولر دیکھ لیتے ہیں کیا خیال ہے نا 17 ریگولر پہ آ جائیں ذرا سب بچے جن کے پاس سوال نہیں ہے وہ بھی کہیں نہ کہیں چلے ہی جائیں کیا خیال ہے 17 ریگولر سمجھنا لائٹ 17 ریگولر کوشچن نمبر 1B سترہ ریگولر کوشچن 1B میں کہتا ہے کیا کہتا ہے کمیونیکیشن مینوفیکچرنگ کمپنی پروڈیوسز ایف ایم ریڈیوز فار کارس دا فالوئنگ کاسٹ انفارمیشن از اویلیبل فار دا پیریڈ اینڈ دسمبر 31st 2016 ایک سے لے کے 5 تک پوائنٹ لیے میں کیا کیا دیا ہوا ہے مٹیریل پٹ ان ٹو پروڈکشن of which 60,000 was considered direct material. کل منل نے ایک سوال پوچھا تھا 1998 یا پتہ نہیں کون سا منل آر یو دیئر منل بیٹے جی سر آپ ہیں نا کلاس میں آپ نے کل ایک سوال پوچھا تھا 1998 پتہ نہیں کون سا مجھے یاد بھی نہیں ہے واٹس ایپ بھی کیا تھا شاید اس میں بھی ایسے ہی جملہ تھا تو اب آپ یہ جملہ اچھے سے ذرا دیکھ لو اسپیشلی ٹھیک ہے آپ کا نام اس لیے لیا کیونکہ آپ نے کل سوال پوچھا تھا کہہ رہے بھائی مٹیریل پٹ انٹو پروڈکشن مٹیریل پروڈکشن میں ڈالا 90,000 روپے کا اور کہہ رہے آف وچ جس میں سے 60,000 روپے کا کیا ہے ڈائریکٹ تو کتنا بچا تو پھر وہ 30,000 کس طور پر استعمال ہوا کامن سینس کا جواب ہے کامن سینس کی بات ہے مٹیریل پروڈکشن میں ٹوٹل 90,000 کا ڈال دیا 60,000 کا بطور ڈائریکٹ استعمال ہوا تو 30,000 کا کس طور پر استعمال ہوا یہ کیسا جواب ہے سامیہ را مٹیریل کے آگے کوشچن مارک بنا کے بھیج دیا رمشا کاشان ڈائریکٹ لیبر لکھ کے بھیج رہے ہو تم لوگ خدا کا خوف کرو یار تم لوگوں کو کیا ہو گیا بھائی رفت کیا لکھ رہی ہو بیٹا 3,000 روپے پرچیز مٹیریل ایمن را مٹیریل اینڈنگ را مٹیریل ایٹ اینڈ پرچیزز ارم بھائی کہہ رہے ہیں رفت کہہ رہی ہیں 30,000 سامیہ او بھائی میں کہہ رہا ہوں یار خدا کا واسطہ تم لوگوں کو یار کچھ لوگ دماغ چلاتے ہیں کچھ نہیں چلاتے
यार सवाल सुन लो भाई, प्लीज यार प्लीज, अपनी अकल मत लड़ाओ बराए मेहरबानी, फजूल दिमाग मत चलाओ, पहले मेरी बात सुनो फिर चलाना दिमाग। उल्टी सीधी डायरेक्शन में दिमाग चलाते हो, तुम्हें ये इस अंग्रेजी नहीं आती, सबसे बड़ा मसला ये माजरत के साथ तुम लोगों को। मटीरियल पुट इनटू प्रोडक्शन का मतलब समझते हो? पहले ये बता दो अकलमंदों, क्या होता है मटेरियल पुट इनटू प्रोडक्शन का मतलब? मटेरियल प्रोडक्शन में डाला, यानी मटेरियल प्रोडक्शन में इस्तेमाल किया, सही है? कितने रुपए का? 90,000 का। उसमें से 60,000 का इस्तेमाल हुआ किस तौर पर? तो डाला तो कितने का था? 60,000 का इस्तेमाल हुआ डायरेक्ट, तो बाकी 30,000 वाले को आग लग गई क्या? बाकी 30,000 का इस्तेमाल नहीं हुआ सर, ये मटेरियल मैडम वही लिख के सर, मैंने इसको डायरेक्ट लेबर की वैल्यू में लिखा है। जवाब दे दो मैडम, वही लिख के जवाब दे दो, जवाब दे दोगी बाकी सबको भी पता चल जाएगा, आप वही लिख के शेयर करो मुझसे जी। 60,000 का मटेरियल अगर डायरेक्ट है तो 30,000 का मटेरियल क्या हुआ फिर? अलैना का शुक्रिया, शहरियार का शुक्रिया, बाकी लोगों का शुक्रिया मैं कर पाऊंगा या नहीं मुझे नहीं पता, इकरा का शुक्रिया, अपना जवाब लिख के भेजें मुझे बराए मेहरबानी। 30,000 का यूज तो हुआ इडियट, किस तौर पे हुआ कोमल? नेट परचेज हुआ, अल्लाह माफ करे, जूते पड़ने चाहिए, बोल रहा है 90,000 का प्रोडक्शन में इस्तेमाल कर लिया, तुम कह रहे हो नेट परचेज हुआ, अकलमंद इंसान प्रोडक्शन में 90,000 का मटेरियल इस्तेमाल कर रहे हो, 60,000 का डायरेक्ट मटेरियल कितनी तरह से इस्तेमाल होता है प्रोडक्शन में बेवकूफ लोगों? तो रिमशा अब ये जवाब आया नहीं तुम्हारे दिमाग में? वरदा वेरी गुड भाई, एक्सीलेंट, वो बोल रहा है 90,000 का मटेरियल इस्तेमाल हो गया प्रोडक्शन में, तुम कह रही हो 30,000 का बचा हुआ है एंड पर, वो बोल रहा है 90,000 का इस्तेमाल हो गया, तुम कह रही हो 30,000 का बचा हुआ है। बेटा दिमाग चला लो, मिनल आपका शुक्रिया, मरियम परवेज आपका भी शुक्रिया, काशान आपका बिल्कुल भी नहीं शुक्रिया, मिनल तुमने माइनस क्यों होगा, मेरा दिल घबरा रहा है इसलिए माइनस होगा बेटा, ये अमरीना ने तो माइनस लिख दिया, मरियम परवेज का मैंने शुक्रिया अदा कर दिया, मिनल आपने क्या लिख दिया है भाई, खुदा का वास्ता यार, फिनिश गुड से मटेरियल का क्या ताल्लुक हो गया अभी? काशान रॉ मटेरियल स्टार्ट कैसे हो सकता है? अबे तुम सब लोग भाई बहुत ही, कुछ लोग तो ना माजरत के साथ बहुत ही ढक्कन चल रहे हैं यार, यार मतलब अजीब सी बात है। मैं एक मिसाल देता हूँ, अभी समझाता हूँ तुम सब लोगों को, अभी तुम सबको समझ आएगी, और अगर नहीं आई ना तो तुमसे बड़ा दुनिया में कोई बेवकूफ़ नहीं है। तुम्हारे घर में 10 किलो आटा आया एक हफ्ते के लिए, मुझे नहीं पता एक हफ्ते में 10 किलो खा जाते हो या 20 किलो खाते हो, कितना खाते हो, एक हफ्ते में 10 किलो आटा आया तुम्हारे घर में, उसमें से 2 किलो तुम्हारे लिए इस्तेमाल हुआ, तो बाकी 8 किलो बचा हुआ है, बाकी 8 किलो पहले से मौजूद है। ऐसे अजीबो गरीब बेहुदा जवाब दे रहे हो यार, खुदा की कसम मैं कह रहा हूँ एक हफ्ते में तुम जो है 10 किलो आटा इस्तेमाल करते हो, 2 किलो तुम्हारे लिए इस्तेमाल हुआ एक हफ्ते में, तो 8 किलो के बारे में क्या कहोगे? सर हमें क्या पता 8 किलो कहाँ गया, चूहे खा गए होंगे हमारे घर के। अल्लाह अकबर सामिया, तू बोल रही WAP एंडिंग, हाँ अलैना इन लोगों को कौन समझाए तुम्हारी बात, ऐसे बेवकूफ लोग हैं ये जी। वरदा शुक्रिया, आटे का जवाब नहीं दे रही आप, इसका जवाब दे दिया आपने। काशान जूते पड़ने चाहिए तुझे सस्ते वाले, वो जो चाइना के फुटपाथ पे रख के नहीं बेच रहे होते वो वाले। 8 kg अमरीना ने बोला 8 kg बच गया, अच्छा तो तू ही खाती है बेटा अपने घर में रोटी, है ना? बाकी तो खाते नहीं होंगे, बाकी तो सारे चावल और दलिये पे गुजारा करते होंगे, है ना? अबे कैसे खूबसूरत लोग हो तुम, मेरे को पहली क्लास में सुबह सुबह तपा रहे हो अभी तुम लोग, हैं सारे के सारे मेंटल लेवल पे हो क्या, हाईएस्ट डिग्री पे हो? अबे बेवकूफ लोगों, अगर 10 किलो आटा तुम्हारे घर आया, 2 किलो तुमने खाया, तुमसे मरा तुम्हारी जात है तुमने खाया, तो 8 किलो किसने खाया? पर वो मासी को दे दिया हम लोगों ने, वाह भाई वाह, अमीरियत तो देखो जरा, मासी को दे दिया 8 किलो आटा, तो 8 kg बाकियों ने खाया या बच गया? बेवकूफ लोग नहीं होंगे जो बोलेंगे 8 किलो बच गया, 8 किलो पहले से मौजूद था। अजीब फजूल जवाब दे रहे हो यार बेवकूफों वाले। तो भाई अगर 90,000 का मटेरियल प्रोडक्शन में इस्तेमाल हुआ,
60,000 का इस्तेमाल हुआ डायरेक्ट के तौर पे, तो 30,000 किस तौर पे इस्तेमाल हुआ? जाहिलीन। शुक्रिया समी भाई आपका, अब जवाब दे दो वरना बता रहा हूँ मैं, अब कत्ल हो जाएगा तुम लोगों का मेरे हाथों, मैं ऑनलाइन भी कत्ल कर सकता हूँ। टोटल 90,000 का मटेरियल कितनी तरह से इस्तेमाल होता है प्रोडक्शन में? बेवकूफ लोगों, मटेरियल कितनी तरह से प्रोडक्शन में इस्तेमाल? अब वही जवाब दें जिन्होंने अभी तक नहीं दिया है करेक्ट, जिन्होंने अभी तक करेक्ट जवाब नहीं दिया है। शुक्रिया कोमल आपके जवाब का। दो तरह से होता है इस्तेमाल, किस किस तरह लिख के भेजो। मटेरियल प्रोडक्शन में दो तरह इस्तेमाल होता है, किस किस तरह, दोनों लिख के भेजो। जी आराम साहब, शुक्रिया आपका। ये अभी आपने मेरे दो तरह से इस्तेमाल होने की तरकीब बताई है। जी एमन, पूरी बात लिख के भेजें। जी रिमचा, शुक्रिया रिमचा, आप तो जवाब दे चुकी है अगर मैं गलत ना हूं तो शायद। जी एमन, एमन पूरा लिख के एक साथ भेजो ना, क्या दो टुकड़ों में तू जवाब भेज रही हो मुझे? मैं ऊपर जाके पहले पढ़ू, तुमने डायरेक्ट लिख के भेजा फिर बाद में इनडायरेक्ट लिख के भेजा, बस इनडायरेक्ट के तौर पर इस्तेमाल होता है, तुमने इनडायरेक्ट मटेरियल लिखा हुआ है। अल्लाह अकबर, हमलीना तूने क्या लिखा बेटा? डायरेक्ट मटेरियल यूज और एक डायरेक्ट मटेरियल, सुभान अल्लाह भाई, खुश रहो। क्या बात है भाई, छा गए तुम लोग तो यार। अब सब बेटा अपनी सुरीली आवाज में इन जाहिलीन को बता मटेरियल कितनी तरह से इस्तेमाल होता है। खुदा की कसम ऐसे ऐसे जवाब दो तरह के होते बता बेटा, किस किस तरह से मटेरियल? दो तरह के होते हैं, एक डायरेक्ट मटेरियल और एक इनडायरेक्ट मटेरियल। थोड़ा सा डिफाइन कर दो अगर याद हो तुम्हें। सर डायरेक्ट मटेरियल फॉर एग्जांपल जैसे हम चेयर बना रहे हैं उसमें जो डायरेक्ट मटेरियल है वो लकड़ी होगा, और इसके अलावा जो कीले या एलपी या गोंद वगैरह जो यूज हो रहा है वो इनडायरेक्ट मटेरियल होगा। और कलर वगैरह, ये डायरेक्ट मटेरियल इनडायरेक्ट मटेरियल मैंने आपको बचपन में पढ़ाया सब लोगों को, शुक्रिया आप साहब का। तो आज मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि 60,000 रुपए का मटेरियल डायरेक्ट के तौर पर इस्तेमाल हुआ तो 30,000 का किस तौर पे इस्तेमाल हुआ होगा? तो कोई भी ये नहीं बोल रहा कि 30,000 का इस्तेमाल हुआ होगा, सब जाहिलीन अपनी अपनी मेंटेलिटी दिखा रहे हैं, बोल रहे हैं रॉ मटेरियल ओपनिंग, फिनिश गुड्स एंडिंग, रॉ मटेरियल स्टार्ट, रॉ मटेरियल एंडिंग। अजीब बेवकूफों वाले जवाब यार, हद होती है यार खुदा की कसम, बेवकूफ़ी की भी। इतनी आसान बात को इतना मुश्किल बना देते हो तुम लोग, जबकि सबसे पहले सही जवाब देने वालों में अलैना थी और 2-3-4-5 बच्चे थे जिन्होंने सही जवाब दे दिया था। अगर मैं उन 2-3 बच्चों के जवाब को सही कंसिडर कर लूँ ना तो फिर पूरी क्लास का बेड़ा गर्क हो जाए। क्यों? क्योंकि पूरी क्लास को पता ही नहीं है कि क्या चल रहा है जिंदगी में, उन्हें तो पता ही नहीं है मटेरियल होते कितने तरह का है। वो तो जो दिल में आया बोलते थे बेवकूफों की तरह, फिनिश गुड एंडिंग, रॉ मटेरियल ओपनिंग, रॉ मटेरियल अवेलेबल फॉर यूज, रॉ मटेरियल एंडिंग, अबे परचेज ऑफ रॉ मटेरियल। अजीब अजीब ऐसी मंतकें ला रहे हैं, बंदा मरे जिंदा हो जाए फिर मर जाए, बोले भाई मर ही जाओ उससे बेहतर यार। हद होती है यार, 90,000 का मटेरियल प्रोडक्शन में पुट इनटू प्रोडक्शन, प्रोडक्शन में 90,000 का मटेरियल डाल दिया, 60,000 का बतौर डायरेक्ट इस्तेमाल हो गया तो फिर यकीनन 30,000 का इस्तेमाल हुआ इनडायरेक्ट मटेरियल के तौर पर। जिसे अब भी समझ में नहीं आया उसको दिल की गहराइयों से हैप्पी बर्थडे टू यू, है किसी में हिम्मत के मुझसे कोई पूछे मटेरियल कितनी तरह से इस्तेमाल होता है? दो, एक डायरेक्ट और दूसरा इनडायरेक्ट। ये बचपन में पढ़ाई की बात है, चैप्टर खत्म होने जा रहा है, नया चैप्टर शुरू होने जा रहा है और आपकी जहालत उरूज पे जा रही है, उरूज पे। ये डायरेक्ट मटेरियल है, ये इनडायरेक्ट मटेरियल, दो तरह से मटेरियल इस्तेमाल होता है। डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट WIP में जाता है, इनडायरेक्ट मटेरियल FOH में जमा होके जाता है सारा। हद होती है, हद और बस बस कर। सर हाँ भाई बोलो। सर एक मासूमाना सवाल है। हाँ कर ले भाई, तू मासूमाना सवाल कर ले। सर ये जो मटेरियल पुट कर रहा है तो यकीनन कुछ पहले से मौजूद होंगे ना? अरे भाई जब मटेरियल पुट कर रहा है और तुम ये कह रहे हो पहले से मौजूद है, अगर पहले से मौजूद पाइपलाइन में होता तो वो ये कहता ना कि पाइपलाइन में पहले से इतना मौजूद है, यानी रॉ मटेरियल ओपनिंग लिख के देता। सही है, तुमने सवाल किया, मैं तुम्हारे सवाल को इज्जत दी, तुमने अपनी अकल दिखाई, तुमने मतलब ये कोशिश की कि सर मैं ये सोच रहा हूँ ऐसा भी तो हो सकता है। क्योंकि अगर मटेरियल पहले से मौजूद है मिसाल के तौर पर, तो फिर इसका मतलब है पहले से जो मौजूद है वो और 90,000 सब मिल गया मिसाल के तौर पे। अब पहले से 1 रुपए का मौजूद है, पहले से 2 रुपए का, सवाल में तो कुछ भी दिया हुआ नहीं है, तो फिर कितना है ओपनिंग? कल ही ये बात हुई थी, कल भी एक सवाल हमने पढ़ा था उसमें ओपनिंग नहीं है। तो जब ओपनिंग नहीं दिया हुआ सवाल में तो 0 है, इस पे एग्री करते हो? यस सर। तो जब ओपनिंग 0 है और प्रोडक्शन में तुमने डाला कितने का मटेरियल?
नब्बे हजार का, 90,000 का। तो अब 90,000 में से तुमने 60,000 का तो इस्तेमाल कर लिया बतौर डायरेक्ट मटेरियल के तौर पे, तो बाकी 30,000 का मटेरियल भी इस्तेमाल हुआ। सर नहीं हो सकता वो बच गया हो, तो अगर वो बचा होता तो सवाल में लिख के देता रॉ मटेरियल एंडिंग, या फिर ऐसे कहता कि मटेरियल यूज्ड इन प्रोडक्शन, मटेरियल परचेज 90,000 एंड यूज इन प्रोडक्शन 60,000। तो हम कहते हैं मटेरियल खरीदा 90,000 का, 60,000 का इस्तेमाल किया, 30,000 का बचा हुआ है, सही है। लेकिन उसने कहा मटेरियल पुट इनटू प्रोडक्शन, हमने मटेरियल खरीदा नहीं, हमने मटेरियल प्रोडक्शन में डाल दिया। तो जो मटेरियल प्रोडक्शन में डाला जाता है वो दो अंदाज से इस्तेमाल होता है, या तो डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट या दोनों। तो आज जब वो कह रहा है मटेरियल प्रोडक्शन, अच्छा अब एक बात और सुन लो सब लोग बड़े ध्यान से, सिर्फ लिखा हुआ है मटेरियल पुट इनटू प्रोडक्शन और आगे नहीं लिखा हुआ कि इसमें से 60,000 डायरेक्ट है। सुन रहे हो अब मैं क्या कह रहा हूँ? अच्छा हुआ ये तुमने सवाल बिगड़ लिया और मेरे दिमाग में ये कंडीशन भी बन गई। सवाल में लिखा है मटेरियल पुट इनटू प्रोडक्शन 90,000, बस और कुछ भी नहीं लिखा हुआ आगे, कुछ भी नहीं लिखा, फुल स्टॉप। मटेरियल पुट इनटू प्रोडक्शन 90,000, अब बताओ ये कौन सा मटेरियल होगा? बताओ मटेरियल प्रोडक्शन में डाला, बताओ कौन सा मटेरियल, लिख के भेजो सब लोग, लिख के भेजना। क्या बात है काशान, तुम तो छा गए, वरदा जबरदस्त, अरीशा जबरदस्त, समी खान जबरदस्त, मिनल बेहतरीन, बाकी लोग चुप रहेंगे। कोमल शुक्रिया, सबके नाम ले लेके बोल रहा हूँ। शहरयार भाई शुक्रिया, मरियम शुक्रिया, अलैना शुक्रिया, रिफत, मैंने मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर सिर्फ सवाल ये लिखा हुआ मटेरियल पुट इनटू प्रोडक्शन 90,000 फुल स्टॉप, अमरीना वेरी गुड, सामिया वेरी गुड, रिफत मेरा सवाल अगर ये हो मटेरियल पुट इनटू प्रोडक्शन 90,000 फुल स्टॉप तो क्या जवाब होगा इसका? बिस्मा वेरी गुड, तो ये कौन सा मटेरियल होगा? एमन वेरी गुड, सबने जवाब दे दिया, इसका मतलब है मेरी बातों का असर होता है तुम लोगों पर। सबका जवाब सही कैसे आ गया? ये तो मुश्किल बात थी, मटेरियल पुट इनटू प्रोडक्शन, मटेरियल प्रोडक्शन में डाला 90,000 का, अब तो कुछ बता ही नहीं रहा किस तौर पे इस्तेमाल हुआ। तो आप सबने कहा चाहे वो बताए या ना बताए मटेरियल 100% इस्तेमाल होता है किस तौर पर, मटेरियल लाजमी इस्तेमाल होगा किस तौर पर, डायरेक्ट के तौर पर, उसके बगैर तो प्रोडक्ट बन ही नहीं सकती। लेकिन आज सवाल में उसने बोला कि मटेरियल 90,000 का प्रोडक्शन में डाला, 60,000 का डायरेक्ट के तौर पे इस्तेमाल हुआ। तो हमने कहा अगर 60,000 का डायरेक्ट के तौर पे इस्तेमाल हुआ है तो बाकी का लाजमी इस्तेमाल हुआ होगा किस तौर पर? शुक्रिया। तो डायरेक्ट मटेरियल की अमाउंट भी पता चल गई, इनडायरेक्ट मटेरियल की अमाउंट भी पता चल गई एक ही जुमले के अंदर। 90,000 हमारे किसी काम का नहीं है, हमारे काम की अमाउंट है 60,000 और 30,000। सुन लिया आपने, 60,000 और 30,000 हमारे काम का है, 90,000 हमारे किसी काम का नहीं है। फैक्ट्री ओवरहेड की कॉस्ट यूटिलिटीज के लिए 30,000 रुपए है। बिगिनिंग और एंडिंग इन्वेंट्री WIP की बिल्कुल तुम्हारी तरह है, और सेलिंग और जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस 45,000 रुपए हैं। यूनिट कंप्लीटेड ड्यूरिंग द पीरियड 10,000 रुपये है। और सवाल में मसला कश्मीर ये है, आपकी बात से मैं 100% एग्री करता हूँ कि कॉस्ट ऑफ गुड्स मैनुफैक्चर्ड हम निकाल ही नहीं सकते। सामिया ये इनडायरेक्ट मटेरियल, अच्छा वो तुमने दूसरा जवाब WIP का जवाब लिख के भेजा, ओके। कॉस्ट ऑफ गुड्स मैनुफैक्चर्ड क्यों नहीं निकाल सकते? तो कुछ बच्चों ने तो मुझे सवाल पढ़ने से पहले ही ये बात बता दी थी, और हकीकत बात है अगर कोई बच्चा बोले सर रिलेशन होगा रिलेशन, तो रिलेशन डायरेक्ट लेबर से बोला था, सुनना मेरा जुमला भाई, देखें आप लोग मेरी बात को कैसे ट्विस्ट कर दें, यानी मेरी बात को आगे कैसे घुमा दें, मुझे थोड़ी पता है, मैं तो सोच सकता हूँ कि मेरी बात को कैसे कैसे घुमाया जा सकता है, मेरी बात को कहाँ कहाँ चुरंगी घुमा के आप किसी चीज़ पर अप्लाई करके बोल सकते हैं। सर आपने ऐसे बोला था, तो हो सकता है आप में से कोई एक खूबसूरत दाना, आप में से कोई एक खूबसूरत पीस क्या बोले, बोले सर आपने बोला था कि जब डायरेक्ट लेबर या FOH ना दिया हुआ हो तो उसका रिश्ता FOH के साथ डायरेक्ट लेबर के साथ होता है, तो सर इसमें FOH दी हुई है ना, FOH कॉस्ट फॉर यूटिलिटीज 30,000। तो मैंने बोला हाँ रिश्ता तो होता है डायरेक्ट लेबर का FOH के साथ, जब सवाल में कुछ ना बताया जाए तो आप परसेंटेज दी हुई है सवाल में। तो भाई सवाल में कोई हिंट भी नहीं दिया हुआ ना, सवाल में कोई दो चीज़ों की डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट लेबर और FOH भी नहीं दिया हुआ। जैसे कल हमने एक सवाल पढ़ा था, कल या परसों, कल पढ़ा था राम भाई ने सवाल किया था, परसों या कल पढ़ा मुझे याद नहीं आ रहा सही, परसों पढ़ा था शायद राम भाई है ना, जिसमें और जिसमें मैंने एक सवाल फाइवर का आप लोगों को दिखाया था, आप में से किसी ने मुझे बताया भी था कि सर हाँ एक अरहम ने जो सवाल पूछा था उसमें FOH का रेट गिवन था 80%, याद आया?
और फिर उसी के जैसा कॉपी क्वेश्चन मैंने आप लोगों को दिखाया था 2011, इकरा ने मुझे बताया अभी अभी 2011 का सवाल मैंने आप लोगों को बोला था, देखना उसमें भी WIP एंडिंग मिसिंग है और मजे की बात है FOH का रेट भी नहीं है, तो उसमें FOH रेट निकाला था आपने कैसे, क्योंकि फिनिश गुड्स के एंडिंग के अंदर की 2005 सेम था, अच्छा 2011 और 2005 पांच था, 2011 और हमने पूछा था शायद या 2005 पूछा होगा हमने, इसमें से कोई एक क्वेश्चन था जिसमें FOH का रेट भी गिवन नहीं था, तो वो रेट हमने निकाला था कैसे, फिनिश गुड्स एंडिंग के अंदर की डायरेक्ट लेबर, फिनिश गुड्स एंडिंग के अंदर का FOH पता था, तो भाई यहाँ तो कुछ भी नजर नहीं आ रहा, तो यहाँ एजम्पशन भी नहीं हो सकती, इसलिए कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड जब तुम कैलकुलेट नहीं कर सकते तो फिर तुम कुछ भी कैलकुलेट नहीं कर सकते, पूरा सवाल बेकार हो गया। अब अगर तुम कहो सर चलें प्रैक्टिस के लिए हमें करवा दें, आप बता दें हम कर लेंगे घर पर, हाँ ये हो सकता है। डायरेक्ट लेबर अगर मैं तुम सबको एज्यूम करवा दूं बिल फर्श, कितनी मैं फर्श करवा देता हूं मेरे प्यारे बच्चों, और पॉइंट नंबर 5 भी अल्लाह माफ करे गलत लिखा हुआ है मेरे हिसाब से, तो अच्छा किसी की फाइवर में यार करेक्ट तो नहीं लिखा हुआ, अली बुक डिपोर्ट की फाइवर होगी ना किसी के पास, वो बताए ना उसके पास ये सब लाइने हैं, पहली लाइन में मटेरियल पुट इनटू प्रोडक्शन, दूसरी लाइन में फैक्ट्री ओवरहेड कॉस्ट, थर्ड लाइन में बिगिनिंग एंड एंडिंग वर्क इन प्रोसेस, फोर्थ लाइन में सेलिंग जनरल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस 45,000, पांचवी लाइन में यूनिट कंप्लीटेड ड्यूरिंग द पीरियड, और आगे लिखा है ₹10,000। किसी की अली बुक डिपोर्ट की फाइवर है मिनल तुम्हारे पास? अच्छा तो बिल्कुल सेम सवाल है, कुछ भी चेंज नहीं है। अच्छा तो देखो ना इससे बड़ी और क्या मिस्टेक होगी, क्या लिखा यूनिट्स कंप्लीटेड ड्यूरिंग द पीरियड ₹10,000, अल्लाह माफ करे हैं, यूनिट कंप्लीट किए तो यूनिट तो यूनिट्स में होते हैं ना भाई, यूनिट्स तो यूनिट में होते हैं ना, और वो क्या बोल रहा है यूनिट कंप्लीट ड्यूरिंग द पीरियड ₹10,000, तो ये तो सवाल का ही बेड़ा गर्क हुआ हुआ है। तो आप पहले यहाँ से रुपीज काट लें, अगर आप इसे प्रैक्टिस करना चाहते हैं अपने घरों पर, तो इसमें से रुपीज को कट कर दें, यूनिट्स कंप्लीटेड ड्यूरिंग द पीरियड 10,000 कर लें इसको, और इसके अलावा डायरेक्ट लेबर जो है वो आप मैं अपने पास से बोल देता हूँ आपको एज्यूम कर लें ₹60,000, ₹60,000 डायरेक्ट लेबर अपने पास से ऐसी एज्यूम करवा दिया आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए अगर आप करना चाहते हैं, तो अब आप कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड निकाल लेंगे। ठीक है टोटल कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन का मतलब है आप टोटल कॉस्ट निकाल लेंगे, डायरेक्ट कॉस्ट डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट लेबर ऐड कर देंगे तो डायरेक्ट कॉस्ट आ जाएगी, कन्वर्जन कॉस्ट निकालने के लिए सुन रहे हैं आप मेरी बात सब लोग, कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड आपने निकाल ली, कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर्ड निकाल लेंगे मतलब आ रहा हूँ सामिया आ रहा हूँ, डायरेक्ट तुम्हें ये वाला पॉइंट बता दूं बाकी ना पढ़ूं हैं, ये बताओ कॉस्ट ऑफ गुड मैन्युफैक्चर्ड निकाल लोगे सब लोग, टोटल कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन का मतलब है टोटल कॉस्ट निकाल लोगे सब लोग जी, CGM फैक्ट्री कॉस्ट होती है अमनी ना, ओके टोटल कॉस्ट निकाल लोगे, यस सर बोलो तुम लोगों ने, थर्ड पॉइंट में क्या है भाई डायरेक्ट कॉस्ट, डायरेक्ट कॉस्ट क्या क्या है बोलो बोलो डायरेक्ट कॉस्ट क्या क्या है यार शहर यार थोड़ा सा हौसला रख ले, मैं ये सारे पॉइंट पढ़ रहा हूँ, डायरेक्ट तुझे वो वाला पॉइंट बता दूं जो तुझे नहीं आता बाकी नहीं पढ़ू, डायरेक्ट मटेरियल प्लस डायरेक्ट लेबर शुक्रिया, फोर्थ पॉइंट में क्या लिखा है कन्वर्जन कॉस्ट, क्या होती है कन्वर्जन कॉस्ट डीएम प्लस डीएल, डीएल प्लस एफओएच क्या होती है डीएल प्लस एफओएच, शुक्रिया जैसे आपका दिल करे आप निकाल लीजिए इसमें कोई मसला नहीं है। अच्छा इसके बाद कॉस्ट ऑफ गुड मैन्युफैक्चर्ड स्टेटमेंट थोड़ी बोला उसने अमरीना, कॉस्ट ऑफ गुड मैन्युफैक्चर्ड कंप्यूट करने को बोला है तो तुम फॉर्मूले से निकालो या स्टेटमेंट बनाओ तुम्हारी मर्जी, प्रोडक्ट कॉस्ट आती है सबको निकालनी, वो जो कॉस्ट ऑफ गुड मैन्युफैक्चर्ड निकली है उसमें क्या करोगे, जो कॉस्ट ऑफ गुड मैन्युफैक्चर्ड निकली है उसमें क्या करोगे बोलो, प्रोडक्ट कॉस्ट के लिए बोलो क्या करोगे, जनरल एंड एडमिन एक्सपेंस को ऐड कर दोगे है ना, जनरल एंड एडमिन एक्सपेंस को ऐड कर दोगे ₹45,000। मजे की बात बताऊं, मजे की बात यह है कि तुम्हारी टोटल कॉस्ट और तुम्हारी प्रोडक्ट कॉस्ट सेम होगी, सुना मैंने क्या बोला मजे की बात, तुम्हारी टोटल कॉस्ट और तुम्हारी प्रोडक्ट कॉस्ट सेम होगी है सर, क्यों, क्योंकि आज सेलिंग एंड मार्केटिंग और जनरल एंड एडमिन मिला के दिए हैं उसने एक साथ, अलग अलग नहीं दिए हुए, सुन रहे हो,
सेलिंग भी है, जनरल एंड एडमिन सेलिंग मिला के दिया हुआ ना एक साथ 45,000, अलग अलग कहाँ ब्रेक किया हुआ उसमें, तो सवाल ही बेहुदा बनाया हुआ उसने, मैं क्या करूँ, मेरा क्या कसूर है। तो अब फिलहाल आपको क्या करना पड़ेगा, प्रोडक्ट कॉस्ट निकालने के लिए जनरल एंड एडमिन सेलिंग एंड मार्केटिंग जो भी दिया हुआ है 45,000, ये पूरी की पूरी अमाउंट ऐड कर देंगे। उसूलन इन दोनों को ब्रेक करके देना चाहिए ना, ये सवाल ही गलत है, पूरा सवाल ही गलत है, ये उसूलन ये सवाल सॉल्व किया ही नहीं जा सकता। ये तो फर्श कर करके मैं करवा रहा हूँ आपको कि अगर यूं ऐसे कर लो, यानी अगर आप चाहते हो तो इसको 45,000 को ब्रेक कर लो। चलो अगर आप अच्छा काम चाहते हो ना, अच्छा जापानी काम, तो क्या करो, सेलिंग की अमाउंट लिख लो 25,000, जनरल एंड एडमिन की लिख लो 20,000। लो देखो सही करो अपने पास, मिनल प्रोडक्ट कॉस्ट सीजीएम होती है, हाँ बहुत बोल तो सही रही है यार, बस समझ लो कि सवाल बनाने वाला कोई अजीम इंसान है। हाँ मिनल तुम समझ लो कि सवाल बनाने वाला अजीम इंसान है, पता नहीं क्या क्या पूछा हुआ इसने, सवाल भी गलत, सवाल के रिक्वायर्ड भी गलत, अल्लाह माफ फरमाए। अच्छा ओके, डायरेक्ट कॉस्ट तो ठीक है, डायरेक्ट कॉस्ट तो डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट लेबर है। अच्छा मैं कह रहा था अगर आप चाहें तो इसको ब्रेक कर लें, सेलिंग कॉस्ट को 25,000 लिख लें, एडमिनिस्ट्रेटिव को 20,000 लिख लें, 45,000 ब्रेक हो गया। पीरियड कॉस्ट क्या होती है किसी को पता है? डायरेक्ट कॉस्ट बोली तो है मेरी ना अभी अभी बेटा, आपके लिए तो बोली, और किसके लिए बोली है, मोहल्ले वालों के लिए। डायरेक्ट कॉस्ट में डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट लेबर है बस, अबे क्यों जुल्म होगा, पूरे पूरे नंबर मिले होंगे अगर सवाल अटेम्प्ट किया होगा किसी ने। पहली बात तो ये कि मेरा स्टूडेंट तो ये अटेम्प्ट ही नहीं करेगा, 2017 रेगुलर का क्वेश्चन वन मेरे स्टूडेंट ने तो अटेम्प्ट ही नहीं किया होगा, सीधी सी बात है। बोलो क्यों, 1A में थ्योरी है भाई, सीधी सी बात है, वो पागल है थ्योरी वाला सवाल अटेम्प्ट करेगा जब उसके पास क्वेश्चन नंबर 2 करने की चॉइस है। क्वेश्चन पता है आपको, क्वेश्चन 1 क्वेश्चन 2 दोनों इसी चैप्टर के हैं, इस पर तो आप नोटिस ही नहीं ले रहे, कोई भी नोटिस नहीं ले रहा इस बात का। 2017 रेगुलर में क्वेश्चन 1 भी इसी चैप्टर का है, क्वेश्चन 2 भी इसी चैप्टर का है, 2 आप ऑलरेडी कर चुके हैं, समझे मेरे भाई का आसान पता है ना। अच्छा चलें तो आगे बढ़ें, अब पीरियड कॉस्ट क्या होती है याद दिलाएगा कोई मुझे, किसी को पता है पीरियड कॉस्ट क्या होती है? नहीं पता, पीरियड कॉस्ट याद नहीं आ रही किसी को क्या होती है? कोई भी नहीं रिप्लाई कर रहा, अल्लाह माफ करे, कोई भी एक शख्स रिप्लाई नहीं कर रहा। आसान लफ्जों में बताऊं पीरियड कॉस्ट क्या होती है, आसान लफ्जों में इसी ने मैसेज किया है, ईयरली कॉस्ट कह सकते हैं शहरयार भाई, कह सकते हैं एक पर्टिकुलर टाइम में होने वाला खर्चा जो उस ईयर में ही एक्सपेंस कहलाए। मसलन सुनो मेरी बात, सब लोग सुनेंगे तो अच्छी बात है, वरना अगर याद रट्टा लगाना है तो अभी नीचे जा रहा हूँ, इधर पीरियड कॉस्ट लिखी नजर आ जाएगी इंशाल्लाह, नहीं होगी तो कोई बात नहीं, मेरी बात सुन लो। देखो प्रोडक्ट कॉस्ट जो होती है ना वो एक्सपेंस तब तक नहीं बनती जब तक के वो बिक नहीं जाती है, तुम लोग मेरी बात ध्यान से सुन रहे हो, थ्योरेटिकल बात है, प्रोडक्ट कॉस्ट तब तक एक्सपेंस नहीं बनती जब तक के वो बिक नहीं जाती। क्या मतलब हुआ सर, तुम्हारी कॉस्ट ऑफ गुड्स मैन्युफैक्चर, तुम्हारी फिनिश गुड्स कंप्लीटेड, तुम्हारी फिनिश गुड्स इन्वेंट्री एंडिंग बन जाती हैं जब तक वो नहीं बिकती और वो नेक्स्ट ईयर की तुम्हारी ओपनिंग एसेट और एक्सपेंस होती हैं। ऐसे ही है ना, ईयर एंड पे बचने वाली फिनिश गुड्स तुम्हारी एंडिंग इन्वेंट्री कहलाती हैं, एसेट्स कहलाती हैं, तुम कहते हो ये नहीं बिकी अब अगले साल बिकेंगी, अगले साल बिजनेस को चलाने में इन्हें करेंगे इस्तेमाल, याद आया? ओके तो ये प्रोडक्ट कॉस्ट जो होती है ये तब तक खर्चा नहीं बनती जब तक कि सामान बिक ना जाए, लेकिन पीरियड कॉस्ट जो होती है ना वो उसी पर्टिकुलर पीरियड में एक्सपेंस बन जाती है जिस साल वो इनकर्ड हुई। मसलन तुमने इस साल प्रोडक्ट को बेचने के लिए मार्केटिंग का खर्चा किया, मुलाजमीन को सैलरीज दी, रेंट अदा किया, तो ये सब तुम्हारी है पीरियड कॉस्ट, ये एक साल से दूसरे साल में ट्रांसफर नहीं होती, ये जिस साल एक्सपेंस हुआ है उसी साल रिकॉर्ड हो जाता है। प्रोडक्ट बनाने पर जो खर्चा होता है उसे खर्चा कब कहते हैं, जब वो प्रोडक्ट बिकती है तो फिर उसे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के नाम से खर्चे के तौर पर रिकॉर्ड करते हैं, अगर नहीं बिकी तो खर्चा रिकॉर्ड नहीं होता कब तक के, जब तक के वो प्रोडक्ट बिक ना जाए।
मुझे नहीं पता आप मेरी बात ध्यान से सुन रहे थे या नहीं, गौर कर रहे थे या नहीं, अगर कर रहे थे तो अच्छी बात, नहीं कर रहे थे तो कोई बात नहीं। ये पढ़ लें प्रोडक्ट कॉस्ट एंड पीरियड कॉस्ट, आपको समझ आ जाएगा, नहीं आए तो पूछ लीजिएगा, मैं आपको दोबारा समझा दूंगा। किसी को ये समझ नहीं आया तो वो पूछ ले मुझसे कि सर इसका क्या मतलब है, हमें समझ नहीं आ रहा, तो मैं समझा दूंगा। मैंने यही बात उर्दू जुबान में कही है बहुत सिंपल वर्ड्स में कि प्रोडक्ट कॉस्ट प्रोडक्ट को बनाने का खर्चा होता है और हम उसे तब तक भाई यार अलग हो रही है यार, हम उसे तब तक एक्सपेंस नहीं कहते जब तक वो सामान हमारे पास से चला ना जाए, बिक ना जाए। और जब वो बिकता है तो सेल के वक्त कितनी एंट्री बनती थी बताओ, अब ये याद भी नहीं होगा, आधी से ज़्यादा क्लास को याद ही नहीं होगा। सेल के वक्त कितनी एंट्री बनती हैं सर, सेल के वक्त कितनी एंट्री, सेल के वक्त तो एक ही एंट्री बनती है, आधी क्लास बैठी है सोच रही होगी। बेटे याद रखना, अब चाहे वो बोले या ना बोले, याद रखना हम परपीचुअल सिस्टम फॉलो कर रहे हैं। जी वरदा, अच्छा हुआ आपने लिख दिया, शुक्रिया आपका बहुत बहुत। जब तक के वो सवाल में मेंशन ना करे या जब तक सवाल का डेटा देख के हमें ये ना लगे कि सवाल पीरियोडिक का है, तब तक हमेशा हमने परपीचुअल सिस्टम फॉलो करना है बीकॉम पार्ट टू की अकाउंटिंग में हर टॉपिक में। सुना आपने मैंने क्या कहा काशान भाई, दोबारा आपके लिए खसूसी तौर पर बोल रहा हूँ प्यारे भाई, जब तक के सवाल के डेटा को देखकर या सवाल के रिक्वायर्ड या सवाल में लिखे हुए पॉइंट्स के मुताबिक पीरियोडिक सिस्टम मेंशन ना हो या सवाल के डेटा को देख के ये ना लगे कि ये पीरियोडिक सिस्टम से ही होगा, तो आपने हर सवाल को परपीचुअल सिस्टम से सोचना और करना है। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह कुछ लोगों ने मुझे बता दिया, जवाब भेज दिया है लोगों ने मुझे। सेल की जर्नली एक एंट्री बनती थी फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर बीकॉम पार्ट वन में, शुरू में एक ही बनाई, लेकिन जब इन्वेंटरी वैल्यूएशन का चैप्टर टीचर ने पढ़ाया तो टीचर ने बताया पीरियोडिक सिस्टम में एक ही एंट्री बनती है, कैश या अकाउंट रिसीवेबल डेबिट सेल्स क्रेडिट, ये सब बच्चे एंट्री जानते हैं। लेकिन परपिचुअल सिस्टम जब होगा तो ये एंट्री तो बनेगी बनेगी, ये सेलिंग प्राइस से बनती है, और एक और एंट्री बनती थी किस चीज से, कॉस्ट प्राइस से। हम अपनी इन्वेंटरी को भी एडजस्ट करते थे कि इतने रुपए का हकीकत में माल हमारे पास से चला गया, यानी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड डेबिट और मर्चेंडाइज इन्वेंटरी क्रेडिट। ये बीकॉम पार्ट वन की बात है, किसी को याद नहीं आ रही तो कोई बात नहीं भाई, इंजॉय कर ले, जिंदगी में कभी कभी इंजॉय करना चाहिए। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड डेबिट और मर्चेंडाइज इन्वेंटरी क्रेडिट ये फर्स्ट बीकॉम पार्ट वन की बात है। सर तो इसमें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड क्या होता था, इसमें कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड की नेचर होती थी एक्सपेंस, यानी हम सामान को बेचते हुए मान लेते थे अपना खर्चा, जबकि पीरियोडिक सिस्टम में हम खर्चा रिकॉर्ड ही नहीं करते थे, हम खर्चा ईयर एंड पर मालूम करते थे, हम परचेजेस को खर्चा मानते रहते थे, जितना सामान खरीदते थे हम समझते थे ये हमारा खर्चा है। जबकि परपीचुअल सिस्टम में जब हम सामान खरीदते हैं हम उसे खर्चा नहीं कहते, हम एंट्री बनाते हैं मर्चेंडाइज इन्वेंट्री डेबिट और अकाउंट पेबल क्रेडिट, फिर जब उस सामान को बेचते हैं तो कहते हैं हाँ अब ये बिक गया ना, तो इसके बेचने से इनकम हो गई है, तो इनकम भी रिकॉर्ड हो गई, अकाउंट रिसीवेबल डेबिट सेल्स क्रेडिट, और अब इसकी जो ओरिजिनल कॉस्ट है सामान की उतने से इसे कम कर दो, एंट्री बनाते थे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड डेबिट और फिनिश गुड्स या मर्चेंडाइज इन्वेंट्री क्रेडिट। मैंने रिपीट कर दिया है, उम्मीद करता हूँ आपने मेरी बात बहुत ध्यान से सुनी। तो मैं ये सब क्यों बता रहा था आपको कि भाई जो सामान ईयर एंड पर बच जाता है वो इस साल नहीं बिका, वो कब बिकेगा, अगले साल, इसका मतलब है वो हमारा इस साल का खर्चा नहीं है। तो फिर वो क्या है, खर्चा तो हुआ है उसको बनाने पर, वो है हमारी प्रोडक्ट कॉस्ट, और वो खर्चे जो हमने इस साल किए हैं लेकिन वो इस साल से अगले साल ट्रांसफर नहीं होंगे। मसलन हम अपनी प्रोडक्ट के ऊपर इस साल जो रेंट का खर्चा हुआ है, मिसाल के तौर पर प्रोडक्ट से मुराद रेंट कहाँ का, ऑफिस के रेंट की बात हो रही है, पीरियोडिक पीरियड कॉस्ट से मुराद ऑफिस के खर्चे हैं, फैक्ट्री के खर्चे नहीं है, ये याद रहे, पीरियड कॉस्ट से मुराद ऑफिस के खर्चे हैं, मसलन ऑफिस में होने वाले जनरल एंड एडमिन एक्सपेंस और सेलिंग एंड मार्केटिंग एक्सपेंस। तो उम्मीद करता हूँ पीरियड कॉस्ट थोड़ा क्लियर हो गया, अगर अभी भी नहीं हुआ तो अब आप पूछ लें भाई, मैंने तो इतनी लंबी दास्तान सुना दी आपको, अब आप सवाल करेंगे तो मैं जवाब दूंगा, वरना मैं आगे बढ़ रहा हूँ। सवाल वैसे भी बड़े ख़राब किस्म का है, ये तो कोई चीज़ इसमें ढंग की नहीं है। यूनिट कॉस्ट निकालने के लिए CGM जो निकाली होगी उसे 10,000 से डिवाइड कर देंगे, 10,000 से डिवाइड करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके पास
यूनिट कॉस्ट निकल आएगी जो सवाल में गिवन नहीं है, निकालनी है आपने। जी जनाब अली फरमाइए। ओहो माजरत चाहता हूँ अरहम साहब, आपके 2 घंटे बर्बाद हो गए। कल अगर हमने सवाल को देख लिया होता तो आपके 2 घंटे बर्बाद ना होते, लेकिन मैं क्या करूँ, मैं सवाल कल देख नहीं सका। कल बड़ी नींद पता नहीं क्यों आ रही थी, और फिर मैंने दवाई भी, यानी मैंने कुछ जो है वो टोटके भी किए थे, तो भी मेरी नींद नहीं सही हुई। मतलब मुझे ब्लड प्रेशर लो रहा था, क्या था, फिर मैंने कोई रेस्ट किया है और फिर जाके मैं थोड़ी तबीयत बेहतर हुई थी। तो चले आए आगे बढ़ते हैं। 2000 कौन सा भाई? अब 17, 7, 6, 5, 4 कौन सा? छह रेगुलर क्वेश्चन टू। इसके अलावा और कोई सवाल मिला आप लोगों को? 6 रेगुलर क्वेश्चन 2। वरदा मरियम, इसके अलावा और कोई सवाल मिला? अफसा अलैना, कोई सवाल इसके अलावा मिला जिसमें ये सब मालूम करने को कहा? ढूंढा नहीं मेरा ख्याल है, टाइम नहीं मिला होगा ढूंढने का, क्या ख्याल है?